हेलो स्टूडेंट्स एंड वेलकम टू द नेक्स्ट क्लास ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज। और जैसा कि आप लोगों ने अगर पिछला वीडियो देखा होगा तो आपको पता होगा कि उसमें मैंने बताया था किस तरह से इंग्लिश में भी बिल्कुल हिंदी की ही तरह स्वर व्यंजन उनके अलग अलग साउंड होते हैं। ठीक है, फोनिक्स जो वर्ड लिखा हुआ है, फोनिक्स यानी कि साउंड, और सारा कुछ साउंड पर ही डिपेंड करता है, राइट। तो इससे पिछले वाली क्लास में हम लोगों ने अल्फ़ाबेट्स देखे, अल्फ़ाबेट्स किस अल्फ़ाबेट को क्या किस साउंड से प्रोनाउंस किया जाता है। ठीक है, तो अगर नहीं देखा है तो पिछला वाला वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। ठीक है, और वॉवेल्स के और कॉन्सोनेंट्स, है ना, वॉवेल्स और कॉन्सोनेंट्स के जो साउंड्स हैं वो अलग अलग होते हैं। ठीक है, और जिसमें से कि जो हमारे कॉन्सोनेंट्स हैं उनके तो साउंड्स फिक्स्ड हैं। ठीक है, वही साउंड होना है। हाँ, थोड़ा सा डिफरेंस आपको मिलेगा, जैसे सी में, जी में, है ना, जी को ग भी पढ़ते हैं और ज भी पढ़ते हैं, सी को क भी पढ़ते हैं और स भी पढ़ते हैं। उसके अलावा बाकी सारे जो साउंड्स हैं वो क्लियर है। के का क होता है तो क ही होता है, एल का ल होता है तो ल ही होता है। ठीक है, लेकिन हमारे पास जो 5 वॉवल्स हैं इनके साउंड्स डिफरेंट होते हैं, राइट। ए का साउंड कभी कुछ और होता है, कभी कुछ और होता है। इसका थोड़ा सा एक एग्जांपल मैंने पिछले वीडियो में दिया था, है ना। तो चलिए फिलहाल आगे बढ़ते हैं। तो आज हम पढ़ने वाले हैं वॉवल साउंड्स। ठीक है, और वॉवल्स में मैंने आपको बताया था कि शॉर्ट साउंड होते हैं और लॉन्ग साउंड होते हैं। तो आज हम देखेंगे सबसे पहले ए का शॉर्ट साउंड। ठीक है, जो कि कैसा साउंड करता है, ठीक हिंदी में ये वाली जो मात्रा है ना, एस ए की, ठीक है, ऐसे एनक ए कैसे प्रोनाउंस करना है, ठीक उसी तरह से जिस तरह से आप इस मात्रा को प्रोनाउंस करते हो। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले देखते हैं ए टी। तो ए टी, अगर ए को ए की तरह प्रोनाउंस करना है तो ए का साउंड हो गया ए और टी का साउंड हो गया ट। तो ए और ट मिलाकर हुआ एट, राइट। हेंस आर ए टी, रैट। देखिए, आर से र, ए टी से एट, तो र और एट मिलाकर बना रैट। बी ब, ठीक है, बी से ब होता है, और ए टी से एट, तो बी ए टी बैट, सी ए टी कैट, एच ए टी हैट, और एस ए टी सेट। इज दैट क्लियर? फिर आते हैं आगे, ए एन एन, राइट, एन। तो आर ए एन रैन, बी ए एन बैन, सी ए एन कैन, एम ए एन मैन, एंड एफ ए एन फैन। ओके, नेक्स्ट। अब देखिए, ए का और आर के साथ में थोड़ा सा डिफरेंट साउंड होता है। अभी हमने देखा ए, ए टी एट, ए और एन एन, है ना। अगर ऐसे ही ए और जी होता तो एग हो जाता, है ना। डिफरेंट, यहाँ पर तो कोई डिफरेंस नहीं था, ए राइट। लेकिन ए का आर के साथ में थोड़ा सा डिफरेंट साउंड आता है। ए आर साउंड्स लाइक आर। ओके, आर जैसे आप आर लेटर को प्रोनाउंस करते हो ना, आर, ठीक है, ठीक उसी तरह से। तो सी से क और ए आर से आर, तो इट बिकम्स कार। एफ ए आर फार, बी ए आर बार, टी ए आर टार, है ना। अब जरा इसे ट्राई करो, एस टी, एस से स, टी से ट। वैसे अभी ब्लेंड वाले साउंड्स अभी मैंने बताए नहीं है, बताऊंगा। ब्लेंड साउंड वो होता है जिसमें दो लेटर्स एक साथ मिल करके साउंड क्रिएट होता है जब उनका, तो वो ब्लेंड साउंड होता है, वो मैं बताऊंगा। बट फिलहाल एग्जांपल के लिए एस टी ए आर स्टार, और ए आर स्टार्टिंग में भी हो सकता है, लाइक इन दिस वन ए आर एम, आर्म, आर्म होती है ना ये, आर्म, ठीक। अब देखिए, ए का साउंड एल के साथ डिफरेंट आता है, ठीक है। ए एल, ए डब्ल्यू एंड ए यू, इन तीनों ही कंडीशंस में साउंड ओ, ठीक है, कैसा साउंड करता है, ओ। चलिए मैं लिख देता हूं, ए टी के साथ में साउंड आया ए, ए एन ए। लेकिन जब ए का साउंड आर के साथ क्या आया था, आ, जिसे बड़े आ की मात्रा का साउंड होता है, ठीक वैसा ही। अब ए एल, ए डब्ल्यू और ए यू,
इन तीनों के साथ ही जैसा ओ का साउंड होता है, ओ का, ओ से औरत, ओ वाला साउंड वैसा ही आता है। ठीक है, आप देख सकते हो, आपने पढ़ा भी होगा, BALL बॉल, CALL कॉल, MALL मॉल। ओके, रिपीट आफ्टर मी, HALL हॉल। ओके, और ठीक यही चीज स्टार्टिंग में भी हो सकती है, लाइक AL ऑल, WAY वे, ऑलवेज। ठीक है, एंड में एस भी है ना, तो ऑलवेज, ऑलवेज है ना, ऑलवेज यानी हमेशा। ठीक इसी तरह ऑलरेडी, ऑलरेडी। तो AL का साउंड आपने गौर किया कि AL के साथ साउंड देता है ओ। ठीक, ठीक इसी तरह से AW, SAW सौ, PAW पौ, CAW कौ, LAW लॉ, DRAW ड्रॉ, STRAW स्ट्रॉ, है ना। फिर आगे बढ़ते हैं AU पर। तो AU का साउंड भी ओ है। ठीक है, फिर से रिपीट कर रहा हूं, A का साउंड L के साथ, W के साथ और U के साथ A का साउंड होता है ओ। ठीक है, तो AU का भी ओ होगा, तो TAU टॉ। ठीक है, GHT, चलिए यहां पर आपको मैं एक टिप देता हूं, रीडिंग टिप। अगर GHT किसी स्पेलिंग में लिखा हो तो वहां पर G और H साइलेंट होता है, साइलेंट यानी कि उसका कोई साउंड नहीं होता, सिर्फ ट पढ़ा जाता है। इज दैट क्लियर? तो TAUGHT, TAU से हो गया टॉ, GH का साउंड हमें पढ़ना नहीं है और T का होता है ट, तो TAU टॉ, एंड देन T से ट, टॉट, राइट। FAUGHT फॉट, LAUGH लॉफ, लॉफ। यहां पर एक और टिप आती है, अगर GH किसी वर्ड के एंड में है, याद रखिएगा सिर्फ GH, उसके बाद T नहीं, अगर GH किसी वर्ड के एंड में है तो वो F की तरह साउंड करता है। किसकी तरह? F की तरह, यानी कि फ। ठीक है, F की तरह साउंड करेगा फ, अगर GH लास्ट में है। आपने ऐसे कई सारे वर्ड्स देखे होंगे, रफ, टफ, है ना, इनफ। ओके, देन AU ओ, DIO डियो, इट्स ऑडियो, राइट। होता है ना ऑडियो वीडियो, ऑडियो मीन्स साउंड। वेल, अभी वर्ड्स की मीनिंग्स मैटर नहीं करता, अभी यहां पर आपको रीडिंग सीखनी है कि कौन सा लेटर किस तरह से साउंड करता है। ठीक है, उसे प्रोनाउंस क्या करना है। इज दैट क्लियर? ओके, सो आई होप आपको ए का शॉर्ट साउंड क्लियर हो गया होगा। पहले हम सारे वॉवेल्स के शॉर्ट और लॉन्ग, शॉर्ट और लॉन्ग दोनों साउंड्स पढ़ेंगे। ठीक है, तो आज हम पढ़ेंगे, पहले हमने शॉर्ट साउंड पढ़ लिया ए का, अभी इसके बाद मैं आपको ए का लॉन्ग साउंड बताता हूं। ओके, तो मिलते हैं आगे। ओके, तो अब बात करते हैं ए के लॉन्ग साउंड की। और अगर आपने पिछला वीडियो ठीक से देखा है तो आपको पता होगा कि हर वॉवेल का लॉन्ग साउंड वो साउंड होता है जो आप उस वॉवेल को पढ़ते समय बोलते हो। लाइक हम इसे क्या पढ़ते हैं? ए। क्या पढ़ते हैं? ए। हाँ, वो बात अलग है कि शॉर्ट साउंड इसका ए होता है। क्या होता है? ए, है ना। लेकिन लॉन्ग साउंड क्या है? ए, जैसा ए से एडी, वो वाला जो साउंड आता है ना। मैं फिर कह रहा हूँ, देखो, लेटर्स और मात्राएं, इन पर फोकस ना करके आप इस बात पर फोकस करो कि इसे बोलते क्या है। ठीक है, इज दैट क्लियर? तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले, अगर कोई स्पेलिंग का स्ट्रक्चर ऐसा है कि ए है, उसके बीच में कोई कौन, यहां पर मैंने जो फिलअप छोड़ा हुआ है, इस फिल यहां पर क्या होना चाहिए? कोई कॉन्सोनेंट होना चाहिए।
ठीक है, मतलब पहले ए आए, फिर एक कोई कॉन्सोनेंट, और फिर उसके बाद अगर ई आ जाए। ठीक है, अभी हमने क्या पढ़ा था, जैसे कि अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था कि RAN, इसको आप बेटा क्या पढ़ोगे, रैन, राइट, रैन पढ़ोगे ना, शॉर्ट साउंड है। शॉर्ट कब होता है, जब वॉवेल अकेला हो। लॉन्ग कब होता है, जब वॉवेल के साथ कोई दूसरा वॉवेल भी आ जाए। आप यहाँ देख पा रहे होगे ए के साथ में कोई और वॉवेल भी जुड़ा हुआ है, तब लॉन्ग साउंड आ रहा है। ठीक है, तो अभी फिलहाल RAN को क्या पढ़ोगे, रैन, लेकिन अगर इसके आगे मैं ई पुट कर दूं तो ये हो जाएगा रेन, लॉन्ग साउंड हो जाएगा फिर। ठीक है, तो चलिए देखिए, अब जैसे यहां पर ए है, फिर इसके बाद एम आ गया, फिर ई आ गया, है ना, यहां पर ए है, फिर एन आ गया, फिर ई आ गया। ठीक है, व्हाट आई एम ट्राइंग टू से कि अगर ए टी एट होता है, अगर ए टी एट होता है, तो ए टी ई अगर कर देंगे तो एट हो जाएगा। ठीक है, एट, ओके। ए एन एन होता है, राइट, ए एन एन, लेकिन अगर ई लगा दूंगा तो ये हो जाएगा एन, एन का एन हो जाएगा। ठीक है, बस इतनी सी बात है। और हाँ, आप तो जानते ही हो यूट्यूब है, एक बार में नहीं समझ में आए, दोबारा देख लो, फिर देख लो। ठीक है, और फिर भी अगर कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख करके मुझे बता देना, तो अगली वीडियोस में मैं आपके डाउट्स क्लियर कर दूंगा। ठीक है, ये बात सभी वीडियोस के लिए है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो एन, एन से हो गया न, एम से हो गया म, और बीच में है ए, और हमने देखा कि यार बाद में ई भी लगा हुआ है, तो यानी कि अब ए का लॉन्ग साउंड आएगा। और बच्चों, जब भी कभी लास्ट में ई आता है ना, तो उस ई का कोई साउंड नहीं होता, है ना, अगर लास्ट में ई आता है तो उसका कोई साउंड नहीं होता। ठीक है, तो बेसिकली ई का अगर साउंड नहीं है तो हमें सिर्फ इतने को प्रोनाउंस करना है। अब लेकिन अब हम ये भी तो नहीं कह सकते ना कि ई लिखा ही नहीं है और हम NAM को नैम बोल दें, नहीं होगा। ई लगा हुआ है ना, तो वो ए का साउंड लॉन्ग हो जाएगा और इसे पढ़ा जाएगा NAME, नेम। मैंने कई लोगों को देखा है नैम बोलते हैं, व्हाट इज योर नैम, तो नैम नहीं होता। नैम तो वो तब होगा जब खाली NAM लिखा हो, है ना, तब उसे नैम पढ़ेंगे। लेकिन जैसे ही ई आ गया तो इस ये ई क्या करेगा, ए का लॉन्ग साउंड क्रिएट कर देगा। ठीक है, तो NAME, नेम, PANE, देखो पी से प, एन से न, तो PANE, पेन, TALE, ठीक है, टी से ट, एल से ल, तो हो गया टेल, FACE, फेस। ठीक है, फेस। देखो फिर वही बात आ गई घूम फिर के कि सर सी को क पढ़ें या स पढ़ें, कंफ्यूज मत करो, बता तो दो कम से कम। तो चलो बता देता हूं आपको कि सी को क कब पढ़ते हैं और स कब पढ़ते हैं। देखिए मोस्टली, मोस्टली सी को क ही पढ़ा जाता है, लेकिन अगर सी के बाद में ई, आई या फिर वाई लिखा हुआ हो तो सी को क ना पढ़ करके स पढ़ा जाता है। मैं एक बार फिर रिपीट कर दूं, वैसे तो सी को क ही पढ़ना है आपको जहां भी मिल जाए, है ना, सी फॉर कैट, लेकिन अगर सी के बाद स्पेलिंग में ई, आई या फिर वाई आया हो तो सी को स पढ़ा जाता है। इज दैट क्लियर? चलिए, तो अब यहां पर चूंकि सी के बाद में ई है इसलिए हम इसे क नहीं पढ़ेंगे, स पढ़ेंगे। सो FACE, फेस। GATE, देखो जी से हो गया ग, टी से हो गया ट, तो GATE, गेट, है ना। और इसी तरह से आप और भी स्ट्रक्चर्स बना सकते हो, आज मैं होमवर्क में भी देने वाला हूं। ठीक है, खैर चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर आ जाते हैं AI, AI। तो AI का साउंड क्या होता है, फिर से वही लॉन्ग ए
लॉन्ग ए तो फिर लॉन्ग ए है ना, ए है जी। तो RAIN रेन, PAIN पेन, पी से प, एन से न, और AI का साउंड क्या है, ए। ठीक, तो PAIN पेन, FAIL फेल, F से फ, L से ल, फेल, है ना। TRAIN ट्रेन, BRAIN ब्रेन। चलिए और आगे देखते हैं, AY। ठीक है, अभी इसके पीछे का लॉजिक भी बताऊंगा, अभी पहले आप समझ लो, फिर उसके बाद और बताऊंगा चीजें। ठीक है, तो DAY डे, SAY से, WAY वे, BAY बे, HAY हे। इज दैट क्लियर? तो ये ए के साथ ई, ए के साथ आई और ए के साथ वाई जब भी आएंगे तो ए का साउंड हो जाएगा ए। ठीक है, ए का साउंड क्या हो जाएगा, ए। मेरे साथ बोलो, ए, जैसे ए से एडी वाला साउंड होता है। ठीक है, अच्छा, तो जो मैं बात कह रहा था वो ये थी एक्चुअली कि बेटा वॉवेल कोई भी हो, आपके पांचों वॉवेल्स ए, ई, आई, ओ या फिर यू, इन पांचों वॉवेल्स का लॉन्ग साउंड जो होता है, जो इनका एक्चुअल जो लॉन्ग साउंड है, वो तब आता है जब इनके साथ में स्पेलिंग में ई, आई या फिर वाई ऐड हो। ठीक है, ये एक शॉर्ट ट्रिक है। और भी होते हैं साउंड, लेकिन जो एक्चुअल लॉन्ग साउंड है, जो मैंने कहा था ना, एक्चुअल लॉन्ग साउंड क्या होता है, जिस नाम से आप उस लेटर को बुलाते हो, इसको बुलाते हैं हम ए, तो इसका लॉन्ग साउंड भी है ए। इसे बुलाते हैं ई, तो इसका लॉन्ग साउंड भी है ई। इसे बुलाते हैं आई, तो इसका लॉन्ग साउंड है आई। इसे बुलाते हैं ओ, तो इसका लॉन्ग साउंड है ओ। और इसे बुलाते हैं यू, तो इसका लॉन्ग साउंड है यू। लेकिन कब, जब इनके बाद स्पेलिंग में ई, आई या फिर वाई हो। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखते हैं ARE और AIR, ये दोनों थोड़े से डिफरेंट हैं। ये दोनों थोड़े से डिफरेंट हैं। जैसे इससे पहले शॉर्ट साउंड में भी आपने देखा था कि ए और आर अलग साउंड क्रिएट कर रहे थे, है ना। ए और आर का साउंड ए वाला नहीं आ रहा था, ए आर का साउंड आ रहा था आर, क्योंकि आर के साथ ये जो वॉवेल्स, सॉरी, ये जो ए है हमारा, ये थोड़ा सा डिफरेंट साउंड करता है ना। अभी आगे चल के पता चलेगा आपको कि आर के साथ में ए, ई और आई, ये तीनों थोड़ा सा डिफरेंट साउंड करते हैं। ठीक है, आर थोड़ा सा स्पेशल है, ठीक है ना, जैसे आर फॉर राहुल स्पेशल है थोड़े से, नहीं, चलो खैर। ARE, देखो जब ARE वाला स्ट्रक्चर होगा, है ना, अभी हमने देखा AME था एम, ANE था एन, ALE था एल, ACE था एस, लेकिन ARE होता है एयर। बदला ना साउंड, कैसा बदला देखो, एयर, ए, अ और र, ए, अ और र मिलाकर बोलो एयर, है ना, हवा वाला एयर। अब अब ये मत कहना कि सर गलत बोल रहे हो आप, ARE को तो आर पढ़ते हैं, हमें पता है, यू आर अ गुड बॉय, है ना। देखो, यू नहीं, इतना ऊपर जाएगा नहीं, यू आर अ गुड बॉय, राइट। मुझे पता है आप लोगों ने इस तरह के सेंटेंसेस तो पढ़े ही हैं, सिंपल वाले। तो यहाँ तो सर इसको आर बोल रहे हैं और आप कह रहे हो एयर पढ़ते हैं। देखो, अगर सिर्फ ARE लिखा है तो इसे आर ही पढ़ा जाता है, लेकिन इस ARE के पहले कोई कॉन्सोनेंट आ जाए और वो एक वर्ड बन जाए, अलग वर्ड बन जाए, तब ऐसे में ARE का साउंड हो जाता है एयर। देखो मैं समझ सकता हूँ थोड़ी बहुत तो कॉम्प्लिकेशंस हैं,
क्योंकि 5 ही वॉवल्स होते हैं, अलग अलग साउंड्स क्रिएट करने हैं, तो समझना पड़ेगा। कुछ चीज़ें हैं जो आपको याद रखनी है, और कुछ चीज़ें हैं जो याद ही नहीं रखनी पड़ेंगी, ऐसे ही पढ़ते पढ़ते आ जाएंगी। ठीक है, तो CARE केयर, MARE मेयर, DARE डेयर, LARE लेयर, STARE स्टेयर। अब सेम वही साउंड AIR का। अच्छा, अब AIR की खासियत ये है कि AIR अगर अकेला भी लिखा है तब भी उसको AR पढ़ते हैं, है ना। सो FAIR फेयर, LAIR लेयर, PAIR पेयर, CHAIR चेयर, और STAIR स्टेयर। दो दो स्टेयर है ना, मैंने जानबूझ के लिखे, मालूम। देखो, STARE स्टेयर, इसका मतलब होता है घूरना, किसी को घूर के देखना। और STAIR स्टेयर, वो जो सीढ़ियाँ होती हैं, स्टेयर्स, चढ़ के जाते हो, वही वाली। ठीक है, तो इस तरह के और भी वर्ड्स आपको मिलेंगे इंग्लिश लैंग्वेज में। पढ़ा करो, थोड़ा सा किताबें पढ़ो, ठीक है, बुक्स पढ़ो। और जितना हो सके जब भी आप पढ़ो बुक्स को, तो उनके वर्ड्स में इस तरह के जो स्ट्रक्चर्स हैं, इस तरह की जो ऑर्डर्स छुपे हुए हैं वॉवेल्स के, उन पर गौर करो और देखो कि वहाँ पर उस वॉवेल का क्या साउंड आया। ठीक है, तो अब होमवर्क क्या है। देखिए, होमवर्क ये है आप सभी का कि ए के जो शॉर्ट साउंड्स हैं, ठीक है, आपको क्या करना है। आपको 20 वर्ड्स मैं बोल करके बता दे रहा हूँ, आप लोग समझ लीजिएगा। आपको 20 वर्ड्स ए के शॉर्ट साउंड्स के करने हैं। ठीक है, शॉर्ट साउंड समझ रहे हो ना, जहाँ पर ए अकेला होता है। शॉर्ट साउंड वाले 20 वर्ड्स आपको एक नोटबुक पे नोट करने हैं, और 20 वर्ड्स लॉन्ग साउंड के। ठीक है, अब मैं उसमें उसमें आपको कोई कंडीशन नहीं दे रहा कि नहीं AT ही होना चाहिए या AL ही होना चाहिए। आप मिक्सड अप करिए, प्रैक्टिस हो जाएगी आपकी। AT वाले भी कर लीजिए 4-5, AL वाले 4-5 कर लीजिए, AR वाले कर लीजिएगा। ठीक है, फिर लॉन्ग साउंड्स में भी, अब जैसे ये 5 मैंने आपको बताए हैं, सभी के 4-4 एग्जाम्पल्स कर लीजिएगा, हो जाएगा 20। ठीक है, ओके। एंड मार्क माई वर्ड्स, डेली एक पेज रीडिंग ज़रूर करो। एक पेज क्यों, एक चैप्टर, बल्कि मैं तो कह रहा हूँ कोई भी सब्जेक्ट उठा लो, सारे ही इंग्लिश में हैं। ठीक है, अगर आपको सीखना है, ठीक है, मन से सीखना है, तो जो मैं कह रहा हूँ बस करते जाओ और सीख जाओगे। ओके, गुड लक। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ई के साउंड्स के साथ। ठीक है।